आज हमारे पास आई है मर्सिडीज गाड़ी। इसकी साइडों की बेल्ट टूट गई है, बम्पर पूरा हिला हुआ है, सारे नक्के वक्के सारे टूट गए इसके नक्के। अभी पूरी बम्पर खुलेगा, पूरा बम्पर खुल के रिपेयरिंग स्टार्ट हो जाएगी। बम्पर की रिपेयरिंग यहाँ स्टार्ट हो गई है। इसके नक्के टूटे हुए हैं, सारे नक्के अभी रिपेयर हो जाएंगे थोड़ी देर में। यहाँ बम्पर की रिपेयरिंग स्टार्ट हो गई है। मर्सिडीज कार का काम बिल्कुल ओके हो गया है। साइडों के नक्के टूटे हुए थे, दोनों साइडों की बेल्टें टूटी थी, बम्पर बिल्कुल परफेक्ट हो गया है।